दोस्तों ये जो पक्षी है शुतुरमुर्ग के बाद विश्व का दूसरा सबसे बड़ा पक्षी है। इसकी ऊंचाई लगभग 2 मीटर की हो जाती है। इसके शुतुरमुर्ग के जैसे ही बड़े बड़े पंख होते हैं, पर ये उड़ नहीं सकता, वजन में भारी होता है, पर काफ़ी फुर्तीला पक्षी होता है। इसकी टांगें काफ़ी मजबूत और शक्तिशाली होती हैं, जिसकी सहायता से 50 किलोमीटर प्रति घंटा की भी दौड़ लगा सकता है। यह ज़्यादातर जो है घास फूस, फल फूल और जंगली वनस्पतियाँ ही खाता है। और जंगली चूहे तथा छिपकलियाँ इसका प्रिय भोजन है। दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।